दोस्तों आज मैं आपको ज़ेब्रा के बारे में कुछ रोचक जानकारियां दूंगा, तो चलिए शुरू करते हैं। ज़ेब्रा अफ्रीका में पाया जाने वाला एक जंगली जानवर है जिसको हिंदी में ज़ेब्रा या ज़ेब्रा कहा जाता है। ये घोड़े और गधे का करीबी रिश्तेदार माना जाता है, पर इसको गधे और घोड़े की तरह पालतू नहीं बनाया जा सकता है क्योंकि ये बहुत ही गुस्सैल स्वभाव के होते हैं। वर्तमान में ज़ेब्रा की 3 प्रजातियां पाई जाती हैं, जिनका नाम मैदानी ज़ेब्रा, शाही ज़ेब्रा और पहाड़ी ज़ेब्रा है। ये जानवर कितना गुस्सैल है ये बात अमेरिका के चिड़ियाघर से पता चलती है। वहाँ के रखवालों को सबसे अधिक घायल करने वाला प्राणी ज़ेब्रा ही है। दोस्तों क्या आपको पता है, इंसानों की उंगलियों के फिंगरप्रिंट की तरह ज़ेब्रा की धारियों के निशान भी अलग अलग होते हैं। दोस्तों क्या आपको पता है, ज़ेब्रा और गधे के मिलन से पैदा होने वाले बच्चे को ज़ोंकी कहा जाता है। ज़ेब्रा के समूह को डैज़ल कहा जाता है, जिसका हिंदी में अर्थ चकाचौंध या बहुत चमकीला चमक होता है। अगर इसकी लंबाई के बारे में बात करें तो ज़ेब्रा करीबन 2 से 2.5 मीटर लंबे होते हैं और इनका वजन करीब 300 से 350 किलोग्राम के बीच होता है। दोस्तों आपको जानकर हैरानी होगी कि ज़ेब्रा और शुतुरमुर्ग के बीच में अच्छी दोस्ती होती है और दोनों ही एक दूसरे का ख्याल रखते हैं। ज़ेब्रा अधिकतर झुंड में रहना पसंद करते हैं ताकि शेर और बाघ जैसे जंगली जानवर से अपनी रक्षा कर सके। अगर इनके ऊंचाई के बारे में बात करें तो इनकी ऊंचाई करीब 3 से 5 फीट तक होती है। दोस्तों क्या आपको पता है, ज़ेब्रा घोड़े की तरह खड़े होकर सो जाते हैं। ज़ेब्रा की सुनने की शक्ति बहुत ही अधिक होती है, वो अपने कान को हर दिशा में मोड़ सकते हैं। वैसे तो इस जानवर की गिनती जंगली जानवरों में होती है, पर ये अपने आहार में घास को खाना ही पसंद करते हैं। दोस्तों आपको जानकर हैरानी होगी कि एक अकेले शेर को ज़ेब्रा मार सकता है और ऐसे बहुत सारे किस्से भी हुए हैं। दोस्तों क्या आपको पता है, ज़ेब्रा लगभग सभी तरह के रंग को पहचान सकते हैं। ऑरेंज कलर को छोड़कर ये सभी रंग को पहचान लेते हैं। अगर इसके जीवन काल के बारे में बात करें तो इसका जीवन काल करीब 20 से 40 साल के बीच होता है। तो दोस्तों मैंने आपको ज़ेब्रा के बारे में कुछ रोचक जानकारियां दी, तो इसी जानकारी के लिए वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।